इंडिया ने ब्रह्मोस को पाकिस्तान का रिएक्शन टाइम एंड एयर डिफेंस कैपेबिलिटी को परखने के लिए जानबूझकर लॉन्च किया। जी हां, ये कहना है पाकिस्तान के जाने माने थिंक टैंक का। इस इंसिडेंट के चलते इंडियन एयरफोर्स ऑलरेडी 3 एयरफोर्स एम्प्लॉय को टर्मिनेट कर चुके हैं, लेकिन फिर भी क्यों पाकिस्तान आज भी इस इंसिडेंट को हाईलाइट करने पर लगा हुआ है। 9 मार्च 2022 पाकिस्तानी एयर डिफेंस इंडियन टेरिटरी में फास्ट फ्लाइंग ऑब्जेक्ट डिटेक्ट करता है और ये फास्ट फ्लाइंग ऑब्जेक्ट एकदम से पाकिस्तानी टेरिटरी की तरफ रुख करता है और सूरतगढ़ के पास पाकिस्तान में एंटर कर जाता है और मियां झानू के प्राइवेट प्लेस पर जाकर गिर जाता है। इंडियन साइड के अकॉर्डिंग ये मिसफायरिंग मिसाइल के कॉम्बैक्ट कनेक्शन और जंक्शन बॉक्स के गलत कनेक्शन की वजह से हुई, लेकिन आज पाकिस्तान इकोनॉमिक, पॉलिटिकल और सोशल क्राइसिस से जूझ रहा है और साथ ही आज पाकिस्तान के आम जनता में पाकिस्तानी मिलिट्री के क्रेडेंशियल काफी रोट हो चुके हैं और इसीलिए इस्लामाबाद के थिंक टैंक CISS जिसे मिलिट्री डोमिनेट करता है, इसके थ्रू जनता को इस मुद्दे से भटकाने के लिए आज पाकिस्तान ऐसा कर रहा है। तो फ्रेंड्स, इस मुद्दे पर आपके विचार क्या है, कमेंट में हमें जरूर बताएं और सब्सक्राइब जरूर करें।